सो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो आज की वीडियो होने वाली है हमारे हेलमेट वायरलेस ईयरफोन की इंस्टॉलेशन की। तो आज हम करेंगे इसको अपने हेलमेट पे इंस्टॉल, जो कि हमने मंगवाया था रिसेंट में ही। तो चलिए शुरू करते हैं। खोलते हैं अपने प्रोडक्ट को। ये है हमारा यूनिट, तो आप देख सकते हैं। ये है हमारे पास इसकी एक्सेसरीज और बॉक्स है खाली। इसको रखते हैं साइड में। तो निकालते हैं अपने ब्लूटूथ हेडसेट को। ये हमारे पास मिले हैं कुछ वेलक्रोस। ये है इसकी चार्जिंग केबल और ये है क्लैंप, जो कि हमारे हेलमेट में फिट होगा। तो चलिए इसको रखते हैं साइड में। और ये है मेरा हेलमेट, जो कि है स्टील बर्ड रोबोट SBH-17। तो देख सकते हैं आप, स्टील बर्ड हेलमेट। तो सबसे पहले हमें इसकी पैडिंग निकालनी पड़ेगी। ये है हमारी लेफ़्ट साइड, इसको हम लगाएंगे इधर लेफ़्ट साइड में। तो निकालते हैं पैडिंग को। यहाँ पे देखिए स्पेस बना हुआ है हमारे इन हेडफोन के वेलक्रोस के लिए। तो दूसरी भी निकालते हैं। देख सकते हैं मैंने पूरी पैडिंग रिमूव कर दी। तो लगाते हैं अपने हेडफोन्स को। सबसे पहले लगाते हैं वेलक्रोस। देख सकते हैं एडहेसिव टेप निकालनी है। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पे लग गया। और दूसरी साइड भी लगाते हैं। इसको जोर से प्रेस कर देना है यहाँ पे। ये हमारी लेफ्ट साइड है, साफ कर देना है। यहाँ से साफ कर लेना है अपने को। ये देखिए गाइस, तो हमने दोनों साइड लगा दिया अपना। इसको अच्छे से टाइट कर देना है। बहुत ही अच्छे तरीके से लग गया। और यहाँ पे हमारा ये आएगा। यहाँ जैसे में एक बार इसको टाइट करके देख लेते हैं कहाँ से फिट होगा। इसको देखिए आप, थोड़ा सा इसे प्रेस करेंगे और टक की आवाज़ आएगी और ये बिल्कुल अच्छे तरीके से सेट हो जाएगा। तो इसको थोड़ा सा बाहर की तरफ खींचना है। तो आप देख सकते हैं, यहाँ जैसे में देख सकते हैं आप। और इसको कितनी बढ़िया लुक आ रही है। तो उसको कर देते हैं बंद। इसको निकाल देते हैं। देख सकते हैं एक है हमारे पास शॉर्ट वायर और एक है लॉन्ग। तो शॉर्ट वाली को हम चिपकाएंगे लेफ़्ट साइड में। बहुत ही अच्छे तरीके से लग गया। अब जो हमारी लॉन्ग वायर है उसको हम करेंगे सीधा दूसरी साइड में। ये है हमारा दूसरा वायर करो। ये है हमारा माइक, इसको भी हम यहाँ पे करेंगे इंस्टॉल। देख, और ये एक वायर करो हमारा बच गया है माइक के लिए। देख सकते हैं आप, इसको भी हम यहाँ पे करते हैं एडजस्ट। तो आप देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से अपनी वायर को टेप की मदद से फिट किया। अब इसके ऊपर लगाते हैं इसकी पैडिंग। पूरी अच्छे से फिटिंग हो गई। ये मैंने थोड़ा सा बाहर निकाला है यहाँ पे इसको ऐसे लगाने के लिए।
अब करते हैं स्प्रेडिंग को भी, इसको पूरी अच्छी तरीके से। अब इस पैडिंग को भी लगाते हैं। देख सकते हैं हम यहाँ से इसको निकालेंगे ऐसे। देख सकते हैं आप बिल्कुल अच्छे तरीके से सेट हो गया। तो देख सकते हैं आप दोस्तों, बिल्कुल कोई पता नहीं लग रहा है हमारी वायरिंग का। देख सकते हैं आप हमारा माइक को आप ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं आगे पीछे। तो अब लगाते हैं अपने ब्लूटूथ हेडसेट को। ये बिल्कुल सिंपल प्रोसीजर है। देख सकते हैं आप हमारा बिल्कुल पूरा है इंटरकॉम सेट हो गया। तो इसको करते हैं ऑन। तो आप देख सकते हैं इसकी आवाज़। एक बार फिर से सुनना। तो दोस्तों यही था आज की फुल इंस्टॉलेशन की वीडियो में। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। तो ऐसे ही धमाकेदार वीडियोस को देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, HB23 ऑलराउंडर। तब तक के लिए टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय गाइस। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।